एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे और आपके फेवरेट चैनल नेचर केयर में। जैसे कि आपको पता है, हमारे चैनल से आपको नई नई चीज़ों के बारे में पता चलता है, नई नई सब्जियों के बारे में पता चलता है, उनके फ़ायदे क्या हैं, वो कब पैदा होते हैं और किस तरीके से उनका यूज़ होता है। तो ऐसे ही हम आज आपको फिर लेके आए हैं इंडिया में बहुत ज़्यादा खाने और बिकने वाली सब्ज़ी के पास, जिसका नाम है लौकी। हाँ, आपने सुना होगा लौकी के बारे में। आप ये देख सकते हो, ये लौकी का पेड़ है। ये ज़मीन पे ऐसे ही निकलता है और आप इसे किसी भी चीज़ पे चढ़ा दोगे तो इसके ऊपर चढ़ता किसी भी चीज़ पे चढ़ जाएगा। इसको बेला, जैसे बेले का फूल देखा, बेले का आपने पेड़ देखा होगा, वो किसी भी चीज़ पे चढ़ते हुए वो पूरे पे फैल जाता है। ऐसे ये भी ऐसे ही करता है। आप ये देख सकते हो, ये लौकी के पत्ते हैं यहाँ पे। और थोड़ा पास से जाओगे तो आपको दिखेगा, यहाँ पे ये छोटी सी लौकी आपको दिख रही होगी। ये बाद में अच्छे खासे साइज़ की हो जाएगी, बड़े होके, जिसका साइज़ मैक्सिमम इतना बड़ा हो जाएगा। देख सकते हो आप। लौकी एक बहुत ही अच्छा ग्रीन वेजिटेबल है जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। जिनको डायबिटीज़ है उनको लौकी का जूस पीना चाहिए, उससे उनको ये डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदा करता है। और इसके साथ ही अगर आप फिटनेस फ्रीक है तो आप लौकी खा सकते हो, क्योंकि लौकी को एज अ फैट कटर तो बोला जाता है। लौकी खाने से फ़ैट बहुत ईजिली कम होता है। लौकी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। लौकी की सब्ज़ी आप बना के खाते हो तो उसका अलग ही टेस्ट होता है। तो आप देख सकते हो कि खाने में भी इसका लौकी का कोई मुकाबला नहीं है, और साथ ही साथ आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है ये। तो आज से आप भी, अगर आप लौकी से चिढ़ते हो तो आज से आप भी लौकी खाना शुरू कर दो। तो ऐसे ही नई नई चीज़ों के बारे में जानने के लिए और नई नई चीज़ों के बारे में पता करने के लिए हमारे चैनल नेचर केयर से जुड़े रहें, और साथ ही हमारे चैनल नेचर केयर को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।